back to my study channel friends. Today we are going to discuss a very important and unique topic. From today onwards, we are going to add one more topic to our study sessions, that is speaking English. Yes. Now my study channel is going to put regular videos on speak English with fun. In this, we would describe all the sentences in Hindi as well as in English. This will help you to speak English fluently, and the result you will be able to see in a few weeks. So let's start with today's session. So the first sentence is Alu chheel do. So what will be its translation in English? That is peel off the potatoes. Peel off ka matlab hai chheenla. Alu chheel do. So the translation is peel off the potatoes. Second one is santara chheel do. That is again peel off the orange. Nal khol do. The translation is turn on the tap. Fourth one is chadar bichha do. Guys, bichha do ko bolte hain hum spread. So the translation is spread the bed sheet. Nal band kar do. Turn off the tap. Turn off the tap. Turn off का मतलब है बंद करना. This you all know. तो नल बंद कर दो का translation होगा turn off the tap. बिस्तर पर चादर बिछा दो. बिछा दो का मैंने आपको पहले ही बताया. I've told you earlier as well. It's spread. So बिस्तर पर चादर बिछा दो का क्या होगा? Spread the bed sheet on the bed. The seventh one is दीवार पर सहारा मत लो. You must have seen people. वो क्या करते हैं? दीवार का सहारा लेते हैं. So what is the translation? Do not lean against the wall. Do not lean against the wall. The eighth one is मुझ पर सहारा मत लो. सहारे का क्या होता है? Lean. That we have read earlier as well in the seventh part. That is do not lean against the wall. अब है मुझ पर सहारा मत लो. तो हम बोलेंगे do not lean against me. Ninth sentence is मेरे कंधे पर अपना सिर मत रखो. मेरे कंधे पर अपना सिर मत रखो का क्या translation होगा? Do not lean your head on my shoulder. The tenth sentence is दिमाग से काम लो. The tenth sentence is दिमाग से काम लो. So its translation will be very simple. Use your brain. 11th is धीमे बोलो. Means to speak softly or speak quietly. The next sentence is guys यहाँ पे थोड़ा सा misprint हो गया है तो never mind. The next one is धीरे बोलो. Speak slowly. आँख मत मारो. Do not wink. आँख मत मारो. Do not wink. Guys, मारो का क्या होता है यहाँ पर? आँख मत मारो का होता है do not wink. और आँख मत झपकाओ का होता है do not blink. इशारा मत करो. Do not gesture. बक बक मत करो. We often use this sentence. हम इस सेंटेंस को कई बार यूज़ करते हैं अपनी लाइफ में, बट अगर हमें इसको इंग्लिश में बोलना हो तो हम कैसे बोलेंगे? डोंट प्रैटल या स्टॉप योर गैब. आप इन दोनों में से कोई भी सेंटेंस यूज़ कर सकते हैं. द नेक्स्ट वन इज़ बकवास मत करो. एब्सोल्युटली वी यूज़ दिस सेंटेंस मेनी अ टाइम्स. बकवास मत करो. डोंट टॉक नॉनसेंस. ज़िद मत करो. तो गाइस मैं यहाँ बता दूँ कि जो इंसान ज़िद्दी होता है उसे हम स्टबॉर्न कहते हैं, और इसी से इसका ट्रांसलेशन बना है दैट इज़ डोंट बी स्टबॉर्न. ज़िद्दी मत बनो या ज़िद मत करो. मुझसे पंगा मत लो. यस, मुझसे पंगा मत लो. डू नॉट और सिंपली डोंट मेस विद मी. यू कैन से डोंट मेस विद मी. धूप सेक लो. दिस सेंटेंस यू यूज ऑफन इन विंटर सीजन्स. आप सर्दियों में कई बार बोलते हो धूप सेक लो.
But if you are to speak this sentence in English, how will you speak? If you are translating this sentence in English, how will you translate this sentence? It's very important. Dhoop sek lo, that is bask in the sun. Okay, bask in the sun. Next is rotiyan bel lo. Belne ko bolte hain roll. Roll the chapatis. आटा गूंद लो को हम क्या बोलेंगे? नीड द फ्लोर. यहाँ पे के इज साइलेंट. ओके, इट्स नीड द फ्लोर. कुछ लोग इसको फ्लावर भी बोलते हैं. इट्स योर ट्रांसलेशन, इट्स योर प्रोनंसिएशन, यू कैन स्पीक एनीवन. फ्लावर और फ्लोर, मोस्ट फ्रीक्वेंटली पीपल यूज फ्लावर, सो इट्स नीड द फ्लावर और फ्लोर. रोटियां सेक लो, बेक द चपातीज. जूते पहन लो, पुट ऑन द शूज. अब आपका ये नहीं होगा वेयर योर शूज, नहीं होगा, आप बोलेंगे पुट ऑन द शूज. जूते उतार लो, टेक ऑफ द शूज. शर्ट पहन लो. अब हम यूज करेंगे वेयर. नाउ वी कैन यूज हेयर वेयर. वेयर द शर्ट. शर्ट उतार लो, टेक ऑफ द शर्ट. दिल पे मत लो. यस, दिस सेंटेंस ऑल्सो वी हैव यू नो लिसन मेनी टाइम्स इन मूवीज एंड इवन इन आवर डे टू डे लाइफ, कि इस बात को दिल पर मत लेना. तो मीन्स डोंट टेक इट टू द हर्ट. ओके, डोंट टेक इट टू द हर्ट. आई एम सॉरी टू से बट डोंट टेक इट टू द हर्ट. उसे विदा कर दो, सी हिम ऑफ. हम ज़्यादातर इस सेंटेंस को, सी हिम ऑफ को कब यूज़ करते हैं? जब हमारे घर से कोई जा रहा होता है या किसी भी पर्टिकुलर प्लेस से कोई जा रहा होता है तो हम उसको सी ऑफ करके आते हैं, विदा कर कर आते हैं. उसे गाली मत दो, डोंट अब्यूज़ हिम. Guys, these sentences are, you know, very practical sentences and are very important for all of us. We all should know the English translation of this. And of course, you should speak English. You should firstly speak English so that you could balance both the languages. Hindi to aapne seekh hi li hai, ab English ki taraf bhi badhiye. Andhera ho raha hai. It's getting dark. और इट्स बिकमिंग डार्क. यहाँ पे इट्स का मतलब है इट इज़. आप इट इज़ भी बोल सकते हैं अगर आपको इट्स में कंफर्टेबल नहीं है. कुछ लोग होंगे जिनका फ्लुएंसी का भी इश्यू होगा तो वो इट इज़ भी बोल सकते हैं. इट इज़ गेटिंग डार्क, इट इज़ बिकमिंग डार्क. अंधेरा हो गया है. इट हैज़ गॉट डार्क या इट्स गॉट डार्क. इट हैज़ बिकम डार्क और इट्स बिकम डार्क. अब अंधेरा हो चुका है, पहले हो रहा था. मुझे नहाने दो, लेट मी टेक अ बाथ. और यू कैन से लेट मी बाथ, लेट मी टेक अ बाथ. ओके फ्रेंड्स, सो दिस वॉज आवर फर्स्ट सेशन ऑफ इंग्लिश स्पीकिंग. सो स्पीक इंग्लिश विद फन. सो आई रिक्वेस्ट यू ऑल एंड सजेस्ट यू to kindly subscribe the channel and like, hit the like button friends. It's very important for all of you to speak English and we are providing free lectures to you to learn how to speak in English. So it's very important, share this video with everyone whom you want to speak a fluent English. Jo bhi insaan chahta hai ki wo दूसरे इंसानों को भी अच्छी इंग्लिश सिखाए, आप उनके साथ शेयर कीजिए. यू शुड शेयर द वीडियो. ओके, आई विल बी बैक विद द सेकेंड पार्ट एज वेल. मैं सेकेंड पार्ट तक भी आऊँगी अभी. सो आई रिक्वेस्ट ऑल ऑफ यू टू काइंडली रिवाइज दिस सेंटेंसेस ट्वाइस और थ्राइस. ओके, सो दैट यू कैन बी फ्लुएंट इंग्लिश स्पीकर एंड पीपल गेट मोटिवेशन फ्रॉम यू. ओके, ऑल द बेस्ट, स्टे सेफ. Thanks for watching this video once again and please subscribe and share. Hit the like button.